Good afternoon. Oh, afternoon. I'm also sleepy. Good evening, everyone. Now, the agenda for today, we have enough people on board. So, folks, the agenda for today is that we will be covering the numerical of budget. जो आपका first question आएगा paper के अंदर, that will be a numerical on union budget. So, we'll be covering that. But before that, that's the second order of the day. The first order of the day is that we'll cover a reading by the name of D.K. Srivastava, which is basically petroleum, the taxation of petroleum products. So, ये basically चीज़ है जो मैं already आपको at least in my regular classes I've already explained. And if you see my budget lectures, तो वहाँ पर भी करा हुआ है. Yes, Saptarishi is important, Mahima. Saptarishi is important, so you need to cover the budget portion well. I would urge you to go through. I am recording this session, don't worry. So I would urge you to go through a video of mine on YouTube where I have discussed this year's budget. I think ek Kironimal College mein maine ek session liya tha, wo hai, aur ek aur koi session maine I think online dala hua hai, that is also there. So you can have a look at that. But Saptarishi is very important. You should be aware about what is this. And then it's basically, if an analytical question comes on the budget, then you will be able to answer that through that. But typically जो question आता है वो मतलब मैंने analytical questions बहुत कम देखे हैं लोगों जो teachers ने बनाए हैं. So we'll you can but you should ideally cover that aspect as well. Now coming to let's go to our reading. So we will be covering D.K. Srivastava. This is a reading which talks about. Let me first brief you about this particular reading, let me also take some questions. Yes, this will be 15 markers, so the pattern remains the same. You have two questions which are compulsory from Unit 1. Then you have some options in Unit 2. These are 8 marker questions, and then you have this 15 marker question that is there in Unit 3. Usually, that is how the SEC paper for Union Budget is made. You can it's quite predictable कि किस तरीके से बनता है, क्योंकि एक क्वेश्चन आपका फिस्कल फेडरलिज्म में यूजली बड़ा सा बड़े से बनेगा ही बनेगा. तो मेजरली आपको दिखाई देगा 15 फाइनेंस कमीशन में आपके पास एक क्वेश्चन बन रहा है फ्रॉम दी थर्ड टॉपिक 15 मार्क्स का. सो दैट इज देयर बजट के ऊपर डेफिनेटली एक क्वेश्चन रेवेन्यू स्ट्रीम्स या कैपिटल स्ट्रीम्स के ऊपर क्वेश्चन बन जाता है थ्रू योर दिस थिंग in your 8 marker. And then एक numerical होता है और उसके साथ में कुछ short notes हो सकते हैं. So something like जैसे इस साल के budget के अंदर अगर आप देखो एक नया term use हुआ है, which is effective capital expenditure. This is a new term that has been used. So I am expecting this term to be there in your examination. But first let's come to our agenda, which is D.K. Srivastava's reading. What is this reading all about? It is basically about taxing petroleum products, and इसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो बहुत ज़्यादा डिटेल में हैं. जैसे उन्होंने एंड में I've already sent this reading on the inter college coordination group. So 2024 batch है, तो आप लोगों का उसका मैंने already coordination group पे डाला हुआ है. जो इसका part नहीं है, can message me. My number you can get from here. It's 9899444111. So I've just put it down. You just send me a message. I'll add you to that particular group. So there I've already sent the article. It's already marked. आपको सिर्फ marked portions पढ़ने हैं. The order of marking is always there. So मेरे जब भी आप इसके बाद कभी भी पढ़ोगे मेरे readings को, तो आपको दिख जाएगा कि जो आपके पर्पल में है और जो ऑरेंज में, दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट पोर्शन जो आपको पढ़ना ही पढ़ना है. एंड देन जनरल इज येलो एंड ग्रीन. सो ग्रीन इज इम्पोर्टेंट एंड येलो भी इम्पोर्टेंट है, बट द ऑर्डर इज सबसे इम्पोर्टेंट इज योर ऑरेंज एंड पर्पल, एंड देन कम्स योर ग्रीन, एंड देन कम्स योर येलो. सो दिस इज हाउ आई हैव मार्क्ड इट. इट्स इट बेसिकली हेल्प्स यू आउट इन टर्म्स ऑफ गोइंग थ्रू. यू डोंट हैव टू रीड द एंटायर स्टफ. You can just rely on this particular material to basically have a broad overview of the day. Now,
Before I start this reading formally, I'll try to give you an overview what this reading talks about. इंडिया में जो टैक्स इंडिया में जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा हेविली टैक्स्ड होते हैं. नाउ टू गिव यू एन एग्जांपल ऑफ दिस, अगर आप आज की डेट के अंदर इफ यू गो एंड सर्च फॉर कि हमारा ऑयल का प्राइस क्या है, सो लेट्स नॉट वेस्ट टाइम, लेट्स टेक इट एंड सी ऑयल प्राइस. अगर आप गूगल करोगे ऑयल प्राइस, ऑयल क्रूड ऑयल प्राइस टुडे, ठीक है, तो बाय द वे आपको दो तरीके के ऑयल प्राइसेस मिलेंगे. इट इज समवेयर अराउंड $70, ठीक है. तो आई वांट यू टू डू सम मैथ फॉर मी. $70 का क्रूड ऑयल है. नाउ व्हाट इज दिस क्रूड ऑयल? क्रूड ऑयल एक्चुअली दो तरीके की क्वालिटीज में आता है. देयर इज समथिंग कॉल्ड एज, ये जनरल इंफॉर्मेशन है फॉर सिविल सर्विसेज. तो इनफैक्ट आई वाज डिस्कसिंग दिस टॉपिक डे बिफोर यस्टरडे इन माय मॉर्निंग सेशन. सो क्रूड ऑयल जो होता है वो दो तरीके का होता है. देयर इज समथिंग कॉल्ड एज स्वीट क्रूड ऑयल एंड देयर इज समथिंग कॉल्ड एज सार क्रूड ऑयल, डिपेंडिंग ऑन द अमाउंट ऑफ सल्फर दैट इज देयर. सल्फर बेसिकली एक इम्प्योरिटी होती है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर वो ज़्यादा इम्प्योरिटी है तो वो सार है, और अगर वो नहीं है तो वो स्वीट है. तो आपको नॉर्वेजियन सी में, ब्रिटेन के आसपास जो सी है वो नॉर्वेजियन आपका सी है, वहाँ पर नॉर्थ सी और उस एरिया में आपको स्वीट क्रूड ऑयल मिलता है. बाकी टेक्सस के अंदर एंड गल्फ के अंदर जो आपको टिपिकली ऑयल मिलता है वो सार होता है ना. तो दोनों के प्राइस में भी डिफरेंस होता है, बट दैट्स समथिंग वेरी डिफरेंट. Let's मूव ऑन टू कि ऑयल का प्राइस क्या. ऑयल का प्राइस है $70 ले लेते हैं, $70 पर बैरल. अब एक बैरल के अंदर अगर आप बैरल, आपने वो टॉम एंड जेरी देखा हो तो वो बैरल्स के अंदर कूद जाते हैं, तो वो जो एक बैरल होता है उसके अंदर 119 लीटर पानी आता है ना. पानी का जो डेंसिटी इज हाई एज कम्पेयर टू ऑयल, तो ऑयल ज़्यादा आ सकता है. तो उसके अंदर अराउंड 160 लीटर ऑयल आता है एक बैरल के अंदर. तो 160 लीटर जो आपको तेल मिल रहा है मार्केट के अंदर कच्चा तेल, दिस क्रूड ऑयल, वो $70 का मिल रहा है. यू वर्क इट अराउंड कि एक लीटर जो है वो कितने का, तो आपको दिखा देगा कि कुछ सेंट्स में ये पर्टिकुलर एक लीटर मिल रहा है, विच विल कम डाउन टू समवेयर अराउंड से 20-21 रुपए. तो 20-21 रुपए का आपको बेसिकली मिल रहा है कच्चा तेल मार्केट से. फिर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद द फर्स्ट थिंग इज कि आप कच्चा तेल तो यूज नहीं कर सकते. सो व्हाट वी डू इज वी प्रोसेस दिस पर्टिकुलर ऑयल. तो हमारे यहाँ ऑयल रिफाइनरीज हैं और इंडिया की रिफाइनिंग कैपेसिटी जो है वो बहुत बड़ी है. इनफैक्ट इंडिया की वन ऑफ द मेजर इंपोर्टिंग आइटम्स इज ऑयल, जिसको हम बेसिकली ब्रॉड सेंस में बोलते हैं POL, ऑयल एंड पेट्रोलियम एंड अदर ल्यूब्रिकेंट्स. बट सिमिलरली इंडिया का एक्सपोर्ट बास्केट के अंदर भी वन ऑफ द मेजर आइटम्स इज POL ओनली, बिकॉज इंडिया हैज ह्यूज रिफाइनिंग कैपेसिटी. इनफैक्ट वर्ल्ड की सबसे बड़ी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है इंडिया के अंदर, ये जामनगर की जो रिलायंस की फैक्ट्री है, इट्स वर्ल्ड बिगेस्ट इंडस्ट्रियल यूनिट. सो हमारे रिफाइनिंग कैपेसिटी की वजह से हम तेल को, कच्चे तेल को रिफाइन करते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बनाते हैं, उसको एक्सपोर्ट भी करते हैं. नाउ सो हमारा जो फर्स्ट स्टेप होता है वो क्या होता है, कच्चा तेल लिया हमने, उसको रिफाइन करा, और फिर हम रिफाइनरी वाले को भी सरकार कहती है कि तुम्हें कुछ अश्योर्ड प्रॉफिट मिलेगा, उनको 10-15% का अश्योर्ड प्रॉफिट मिलता है ऑन व्हाटएवर दैट दे आर डूइंग. सो दिस इज द फर्स्ट स्टेप. उसके बाद क्या आता है, उसके बाद यहाँ से इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के ऊपर एक्सप्लॉयटेशन शुरू होता है. नाउ व्हाई इज इट एक्सप्लॉयटेड दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट, इनफैक्ट देयर इट्स नॉट जस्ट पेट्रोल, इट्स ऑल्सो एल्कोहल विच इज एक्सप्लॉयटेड अ लॉट, इन द सेंस दैट दिस इज अ वेरी इनइलास्टिक, the nature of this product is very inelastic. तो आप कुछ भी हो जाए, आपको अगर फैक्ट्री चलानी है, आपको अगर गाड़ी अगर आपने खरीदी है तो आपको यूज तो करना ही है पेट्रोल. तो इसके लिए क्या होता है कि सेंटर और स्टेट्स दोनों इसके ऊपर टैक्स लगाते हैं. तो सबसे पहले तो आपका कस्टम ड्यूटी लग जाता है जब ये तेल इम्पोर्ट हो रहा है, फिर उसके बाद तेल रिफाइन हुआ, रिफाइन होके रिफाइनरी वाले का कुछ मार्जिन चला गया, फिर उसके बाद रिफाइनरी वाले ने जब अपनी दुकान से बाहर निकालेगा, अपनी इंडस्ट्री से बाहर निकालेगा, तो उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगती है. अब किस तरीके की एक्साइज ड्यूटी लगा रहे हैं वो भी मार्केट होती है, क्योंकि एक टाइप ऑफ एक्साइज ड्यूटी इज शेयर्ड विद द स्टेट्स, दूसरी तरफ की एक्साइज ड्यूटी इज नॉट शेयर्ड विद द स्टेट्स. दैट फॉर दैट यू नीड टू सी माय वीडियो ऑन फिस्कल फेडरलिज्म, जिसके अंदर मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है दैट सारे टैक्सेस जो होते हैं वो शेयर नहीं किए जाते स्टेट्स का. देयर इज सम काइंड ऑफ टैक्सेस लाइक सरचार्जेस, लाइक सेस,
which are not shared with states. Similarly, एक तरीके का एक्साइज है जो शेयर नहीं किया जाता. and this is very important from oil perspective, कि उसकी वजह से सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने तेल का प्राइस बढ़ा दिया और बेचारे स्टेट्स जो हैं उनका उनका रेवेन्यू जो है वो कॉम्प्रोमाइज हुआ. I'll tell you about that as well. So the first thing is that सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसके ऊपर एक एक्साइज ड्यूटी लगा रही है और उस एक्साइज ड्यूटी से उसका प्राइस बढ़ रहा है. फिर उसके बाद ये स्टेट गवर्नमेंट्स के पास जा रहा है, स्टेट गवर्नमेंट्स अपनी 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 सेल्स टैक्स लगा रहे हैं, अपने अपने टैक्सेस लगा रहे हैं, जिससे वैसे और प्राइस इंक्रीज हो रहा है. तो जो चीज इंडिया के अंदर 22-23 रुपए की इंपोर्ट हो रही है उसका अल्टीमेट प्राइस हम लोग 100 रुपए दे रहे हैं. इट्स बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट दिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट इज बीइंग हेविली टैक्स्ड एंड द गवर्नमेंट्स रिलाय ऑन दिस पर्टिकुलर सोर्स ऑफ टैक्स अ लॉट. स्पेशली स्टेट गवर्नमेंट्स, स्टेट गवर्नमेंट्स जो है वो दो टैक्सेस पे तो बहुत ज्यादा रिलाय करती है, एक अल्कोहल पे टैक्स और दूसरा पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे टैक्स. एंड देयरफॉर यू विल सी दैट जीएसटी के अंदर ये दोनों पार्ट नहीं है, क्योंकि स्टेट्स के अगर ये दोनों पार्ट्स जीएसटी के बन गए तो बेचारे स्टेट्स के पास कुछ रह ही नहीं जाएगा पैसा. आधा पैसा जो स्टेट्स हैं वो इन्हीं दो सोर्सेस से कमा रहे हैं. दैट इज व्हाई जो लोग टी टोटलर्स नहीं है, जिनको आइडियली तो आप टी टोटलर्स होने चाहिए क्योंकि 25 एज होती है ड्रिंक करने के लिए, बट अगर आपने बॉटल देखी हो कभी घर पे तो उस पर लिखा होता है टू बी सोल्ड इन हरियाणा ओनली, टू बी सोल्ड इन पंजाब ओनली, टू बी सोल्ड इन दिल्ली ओनली. तो इसलिए होता है क्योंकि उस जहां पर वो बिक रही है उसी उस स्टेट का रेवेन्यू वो जो पर्टिकुलर बॉटल है वो उसका रेवेन्यू जो है उस पर्टिकुलर स्टेट में मिलेगा. सो देयरफॉर गवर्नमेंट्स जो हैं वो इन दो आइटम्स के ऊपर बहुत हेवीली टैक्स करती है. नाउ नेक्स्ट कम्स द फैक्ट कि ये जो 20 रुपए की चीज है ये इसको हम 100 रुपए का क्यों बेच रहे हैं. स्पेशली दिस पर्टिकुलर आर्टिकल टॉक्स अबाउट कि 2021-22 के अंदर तो हमने बहुत ज्यादा टैक्स किया और what is surprising is this is the time when ग्लोबल लेवल पे प्राइसेस जो थे वो $30 per barrel गिर गए थे. तो आपका ऑयल का प्राइस मार्केट में कम हो रहा है और आप कह रहे हो कि आप अपनी इकोनॉमी में प्राइस जो है वो बढ़ा रहे हो. Why is this paradox? एक ग्लोबल क्रूड ऑयल का प्राइस नीचे गिर गया आफ्टर कोविड, क्योंकि ऑयल का डिमांड ही नहीं हो रहा जब आपकी इंडस्ट्रीज नहीं चल रही है, जब ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, कम्युनिकेशन नहीं, ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, कुछ कोई लॉकडाउन लगे हुए हैं, तो कहां किसको क्या करोगे तेल का. तो इसलिए ऑयल का डिमांड जब गिर गया तो ऑयल के प्राइसेस गिर गए कोविड के टाइम पे. बट एट द सेम पॉइंट ऑफ टाइम वी सॉ दैट द गवर्नमेंट हैड इंक्रीज द प्राइसेस ऑफ ऑयल. और कैसे इंक्रीज करा, टैक्सेस के थ्रू. सो दिस पर्टिकुलर पैराडॉक्स इज एक्सप्लेन्ड बाय द फैक्ट कि सरकार को बाकी सारे सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू तो ड्राई अप हो गए. इनकम टैक्स आ नहीं रहा है, जीएसटी आ नहीं रहा है, एक्साइज किसी और सोर्स से आ नहीं रहा है, कस्टम्स आ नहीं रहा है, कुछ भी तो नहीं चल रहा है. जो बचा कुचा खर्चा करने की जो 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 पैसा है वो कहाँ से आएगा, तेल से आएगा. सो व्हाट द गवर्नमेंट डिड वाज टू बेसिकली कवर अप फॉर दैट रेवेन्यू. अब गैप बढ़ गया ना. देखो तेल का प्राइस जो था पहले अगर मैं बता बोलूँ कि 20 रुपए पर लीटर है, 25 रुपए पर लीटर बाहर से आ रहा था, अब 12 रुपए आ रहा है. तो ये जो जो डिफरेंस है ये भी तो अब गवर्नमेंट के पॉकेट में चला गया. सो द गवर्नमेंट एक्चुअली ट्राई टू कवर अप फॉर व्हाटएवर हैज हैपेंड ड्यूरिंग कोविड. तो ये गवर्नमेंट ने उसको अचीव करने की कोशिश करा. बट व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट इज गवर्नमेंट ने उस तरीके के टैक्सेस लगाए जो स्टेट्स के साथ शेयर नहीं होते. एंड उसकी वजह से क्या हुआ कि द शेयर जो पेट्रोलियम के टोटल प्राइस के अंदर हम देखेंगे तो द शेयर ऑफ मनी विच इज गोइंग टू द सेंटर इज गोइंग अप एंड द शेयर ऑफ मनी विच इज पार्ट ऑफ द स्टेट्स इज गोइंग डाउन. स्टेट्स का अभी भी मेजर शेयर है बट वो जो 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 पर्सपेक्टिव है वो हमें दिख रहा है कि ये सेंटर जो है अब वो ज्यादा सिग्निफिकेंट पावर ले रहा है टैक्सेशन की एज कम्पेयर टू स्टेट्स. एंड दैट इज व्हाई दिस पर्टिकुलर रीडिंग सेज दैट इट इज इट कट डाउन ऑन द काइंड ऑफ पेट्रोलियम टैक्सेस दैट द सेंट्रल गवर्नमेंट इज पुटिंग काइंड ऑफ पुट्स द ऑटोनॉमी ऑफ स्टेट्स इनटू क्वेश्चन. सो दिस इज द ओवरव्यू. ये पूरी रीडिंग इसी के ऊपर बात कर रही है. लेट मी नाउ जस्ट शो यू दिस पर्टिकुलर आर्टिकल एंड आई हैव ऑलरेडी मार्क्ड इट फॉर यू so that you can probably understand, you can read it and then understand it. This is a new article that has been introduced in the course, so I am expecting a question on this, but I'm not sure how will they frame a question on this, but this is a reading that you should not ideally miss, and it's an interesting reading. Maine aapko background samjha diya is cheez ka. typically problem yahi hoti hai ki is reading ke liye aapko uski spirit nahi pata hai, usko atma nahi pata hai.
बट क्योंकि हम लोग ये सारी चीज सिविल सर्विसेज के लिए एनीवेज वी हैव टू डू ऑल ऑफ दिस सो इट इज समथिंग एंड इनफैक्ट ये न्यूज़पेपर्स में कुछ कुछ दिनों में चल भी रहा था तो आपको मैंने वो स्टोरी सुना दी है कि दिस इज व्हाट द स्टोरी ऑफ दिस थिंग लुक लाइक एंड बिफोर आई मूव ऑन आई जस्ट वांटेड टू मेक अ अनाउंसमेंट बजट की प्रिपरेशन पढ़ लो उसके उसके अंदर लिखा हुआ है कितना कितना लाइन लगेगा आधा घंटा लगेगा बजट का प्रिपरेशन पढ़ लो सो क्वेश्चंस देखो बीओपी के ऊपर न्यूमेरिकल क्योंकि बीओपी में इस बार पता है क्या हुआ जो इकोनॉमिक सर्वे है उसी के अंदर न्यूमेरिकल नहीं है उसी के अंदर डिटेल नहीं है तो आई एम नॉट श्योर कि वो न्यूमेरिकल कैसे पूछेंगे ठीक है मैंने मैंने आपको ना एक डॉक्यूमेंट भेजा था सर्वे का ठीक है वो एक बार जरूर पढ़ लेना उसमें आपको अच्छी समरी मिल जाएगी प्लस मैंने जो आपको कल के लेक्चर में आपको ऑलरेडी यूट्यूब पर डाला हुआ है वो आपको बहुत होगा बोथ ऑफ देम विल बी इनफ यस दिस पर्टिकुलर लेक्चर इज बीइंग रिकॉर्डेड डोंट वरी ठीक है नाउ वन ऑफ द अनाउंसमेंट्स दैट आई हैव इज फ्रॉम 1st of June वी लॉन्च वी ऑलरेडी हैव दिस प्रोग्राम फॉर लास्ट 4 months there is this program called as D3 which basically is discipline and detoxifying you and also to build good habits it will be enormously helpful for you for any of your competitive preps especially for UPSC it's basically a program that I have at 4:45 in the morning jisme hum current affairs discuss karte hain jisme meditate karte hain jisme overall mentorship hai it'll be helpful for CVT and in general aapki performance काफी boost करेगा and in fact I was just taking an interview aapki class se pehle there's a student of mine 2016 batch ki who's giving the IAS interview and I'm expecting her to clear the IAS with a very good rank so she's also part of this another student who's given this this who's part of this particular program but ideally it's not a coaching program so don't think of it as a coaching But I would like you to at least see अपने summer vacations में at least see that if you're up for this particular challenge and if you are up for it if you do it for 1 month it becomes very addictive so think of it as getting to the best version that you can be so this is about the program I'll send you all the details of the program on your group now but I would not urge you to take this session now but only after 1st of June you can previous recordings सब कुछ YouTube पे पड़ा हुआ everything is on YouTube now let me just share my screen and let me just stop my video and I'll just if you have any questions folks please don't write it in question and answer put it in chat box Manya reading already available है YouTube पे you can see that yes it is a decent reading that GST कर रहे हो तो GST overall तमीज से करो और उसके लिए वो reading भी करनी चाहिए लेखा चौक पर देखिए ना वी आर गोइंग टू गेट इनटू दिस पर्टिकुलर रीडिंग व्हिच जस्ट रिमूव द सिक्योरिटी लेट्स टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर रीडिंग नाउ इफ यू सी दिस रीडिंग मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि व्हाट हैज हैपेंड इन द लास्ट फ्यू मंथ्स इज एंड दिस रीडिंग इज रिटन इन 2021 तो उस पर्सपेक्टिव से देखना ये देखो ये रीडिंग जो है ये फरवरी 2021 की है तो इट इज बेसिकली टॉकिंग अबाउट कि कोविड टाइम में क्या हुआ ठीक है कोविड टाइम में हमने प्राइसेस कैसे करे अरे रुक जाओ भाई ये टैक्स के ऊपर एक बार पहले ये कर लो नाउ विद लोअरिंग ऑफ द ग्लोबल क्रूड प्राइसेस इन रीसेंट मंथ्स द एक्सपेक्टेशन वाज दैट इट विल बेनिफिट द यूजर्स द एंड यूजर्स स्पेशली दैट ऑफ इंडस्ट्री एंड ट्रांसपोर्ट सेक्टर एंड द कंज्यूमर्स बट ऐसा नहीं हुआ सरकार ने पेट्रोलियम प्राइसेस और बल्कि बढ़ा दिए The central government has not only increased the taxes under its control, but also focused on increasing relatively more non-shareable portion of excise duty, and thereby constraining the fiscal space of the states. This is what has happened in case of the government. कि government ने ये जो space है, इनका जो space है, वो भी साथ साथ थोड़ा बहुत ले लिया है. Now. पेट्रोल का प्राइस मैंने आपको बताया कि अप्रैल के अंदर बिल्कुल गिर गया $21 आज के डेट में $70 है ठीक है और ग्लोबल हाई प्राइसेस थे नाउ व्हाट द गवर्नमेंट हैज डन गवर्नमेंट हैज नॉट पास्ड ऑन ऑल ऑफ दीज बेनिफिट्स टू द एंड यूजर्स द गवर्नमेंट इज इन द पोजीशन टू प्रीएम्प्टिवली इंक्रीज द एक्साइज ड्यूटी ऑन POL प्रोडक्ट्स अब उसके जब वो एक्साइज ड्यूटी बढ़ाता है तो क्या कैसे कैसे बढ़ा सकता है बेसिक एक्साइज ड्यूटी बढ़ा सकता है
फिर उसके बाद स्पेशल एडिशनल एक्सरसाइज ड्यूटी बढ़ा सकता है और एडिशनल एक्सरसाइज ड्यूटी बढ़ा सकता है। नाउ जब वो बेसिक एक्सरसाइज ड्यूटी बढ़ाता है तो दिस इज अ पार्ट ऑफ दिस बिकम्स शेयरेबल विद द स्टेट्स। नाउ यू आर नॉट गोइंग टू डू इट राइट नाउ, बट देयर इज दिस आर्टिकल अंडर 270 217 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बेसिकली इसी के ऊपर बात कर रहा है कि कौन कौन से टैक्सेस शेयर होंगे। ठीक है, तो बेसिक एक्साइज ड्यूटी जो है वो शेयर की जाती है, बट एडिशनल एक्साइज ड्यूटी और एडिशनल क्या कहते हैं स्पेशल एक्साइज ड्यूटी जो है वो शेयर नहीं की जाती। और यही करा है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये वाले जो टैक्सेस है वो इंक्रीज करें। देन द गैप बिटवीन द डोमेस्टिक प्राइसेस एंड क्रूड प्राइसेस मस्ट बी, आप जो जिस प्राइस पे आप इम्पोर्ट कर रहे हो और जिस प्राइस पे आप बेच रहे हो, वो कौन कौन बीच बीच में कौन कौन से स्टेक होल्डर है। ऑयल रिफाइनरी मैंने आपको बताया, फिर मैंने आपको बताया कि नेक्स्ट जो होगा ऑयल मार्केटिंग कंपनीज। अब ये ऑयल रिफाइनरी और ऑयल मार्केटिंग कंपनी में फर्क क्या है? रिफाइनरी वो है जो कच्चा तेल को प्रोसेस कर रही है। फिर उसके बाद ओएमसी आती है। ओएमसी इसको हम कई बार अपस्ट्रीम भी बोलते हैं, ऑयल रिफाइनरीज को कभी कई बार हम बोलते हैं अपस्ट्रीम। ठीक है, जैसे रिवर में होता है ना अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम, ये अपस्ट्रीम है। डाउनस्ट्रीम इज ओएमसी। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज कैसे होती है? एचपी, जिससे आप पेट्रोल लेते हो, एचपी का पेट्रोल लेते हो, आईओसी का पेट्रोल लेते हो, तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का, तो ये जो है बीपीसीएल का पेट्रोल लेते हो, दीज आर ऑयल मार्केटिंग कंपनी जिसका काम ऑयल को बेचना होता है और इसके लिए उनको भी रिटर्न्स मिलते हैं। देन सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पैसा मिलेगा टैक्सेस के थ्रू, स्टेट गवर्नमेंट्स को भी मिलेगा और एंड में कंज्यूमर्स और प्रोड्यूसर्स हैं। तो ये बेसिकली पूरी चेन है कैसे कैसे ऑयल पहुंचता है। तो ये पूरा वो स्टोरी लिखी हुई है कि वो जो मैं आपको बता रहा था तेल कैसे पहुंचता है। ये आपका ग्लोबल क्रूड ऑयल जैसे मैंने आपको 70 रुपये बताया, फिर एक्सचेंज रेट से कन्वर्ट करके इंडियन बास्केट में करोगे, इस पर कस्टम्स ड्यूटी एंड आईजीएस, अब आज के डेट में आईजीएसटी भी लगता है और कस्टम ड्यूटी भी लगता है। फिर उसके बाद ये रिफाइनरी के ऊपर जा देगा, रिफाइनरी को हम अप्रॉक्सीमेटली 10 से 15%, 10 से 20% का मार्जिन देते हैं। फिर उसके बाद उसके ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगता है, एक्साइज ड्यूटी के नंबर ऑफ टाइप्स हैं। ठीक है, फिर उसके बाद ये होलसेलर के पास जाता है। ठीक है, होलसेलर बेसिकली ऑयल मार्केटिंग कंपनीज जो है उनके पास जाएगा। और फिर उसके बाद उसके ऊपर वैट लगेगा या जो सेल्स टैक्स है उस पर्टिकुलर स्टेट का वो लगेगा, और फिर फाइनली रिटेल रिटेल के ऊपर जाएगा। कई बार रिटेल वाला भी अलग है तो रिटेल वाला भी अपना मार्जिन रखता है। तो इफ यू सी अगर मैं अगर जुलाई 2020 की बात करूँ, तो मैं आपको ये बता रहा था कि डीजल का जो या क्या कहते हैं एक्स रिफाइनरी प्राइस है, रिफाइनरी से निकलने के बाद जो प्राइस है वो 24 रुपये है। मार्केट में कितने का बिक रहा है? मार्केट में बिक रहा है 80 रुपये का। देख रहे हो 24 रुपए की चीज 80 रुपए की कैसे हो रही है। उसके ऊपर सबसे पहले डीलर्स का ये एक्सक्लूडिंग वैट और ये वाले जो टैक्सेस हैं ये बेसिकली लगा दो, फ्रेट भी ऐड कर दो इसके साथ में, तो जो जो जिस रेट पे डीलर प्रोड्यूस कर रहा है वो 25 रुपए का, सॉरी जो रिफाइनरी प्रोड्यूस कर रही है वो 25 रुपए का। उसके बाद सेंट्रल अपनी एक्साइज ड्यूटी लगा रहा है 30 रुपए की, 30 जितने का तेल नहीं है उससे ज्यादा का, तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसकी ड्यूटी लगा देता है। फिर उसके बाद डीलर का कमीशन, तो हर लीटर तेल के ऊपर 3 साढ़े 3 रुपए मिल रहा है एक पर्टिकुलर डीलर को, और एक डीलर कई हजारों लीटर बेचता है। दैट्स व्हाई दिस बिजनेस इज सो ल्यूक्रेटिव, द बिजनेस ऑफ ऑयल पंप्स बहुत बहुत ल्यूक्रेटिव। कई कई पंप 20-20 हज़ार, 30-30 हज़ार, 50-50 हज़ार लीटर रोज का बेचते हैं। देन उसके बाद स्टेट के टैक्सेस, फिर उसके बाद फाइनली इन सबको जब आप ऐड कर दोगे तो आपके पास आ जाएगा रिटेल प्राइस इन दिल्ली। तो ये बेसिकली कहानी है पूरे टैक्स की। और इन नटशेल इफ आई टेल यू व्हाट इज हैपनिंग इज, सेंटर जो है यहाँ पर अपनी ये जो एक्साइज ड्यूटीज है वो बढ़ा रहा है, और वो एक्साइज ड्यूटीज बढ़ा रहा है जो स्टेट्स के साथ शेयर ही नहीं होती, और इस वजह से स्टेट्स का जो ओवरऑल शेयर है वो गिर रहा है। और ये आपको इस डायग्राम से दिखाई देगा, ये देखो शेयर ऑफ सेंटर एंड स्टेट्स इन टोटल टैक्स रेवेन्यू फ्रॉम पीओएल। टोटल पेट्रोलियम प्रोडक्ट से अगर 100 रुपए मिले तो सेंटर के पास, सेंटर को कितना मिल रहा है, स्टेट्स को कितना मिल रहा है। इफ यू सी 2015-2016 के अराउंड सेंटर को जो जो पैसा मिल रहा था, हाँ सेंटर को अगर अगर हम बात करें कि ये जो ब्लैक वाली लाइन है वो टोटल एक्साइज ड्यूटी है। ठीक है, तो जो टोटल एक्साइज ड्यूटी जो थी उसका काफी सारा जो शेयर था वो शेयरेबल सेंट्रल टैक्स आता था। देखो शेयरेबल सेंट्रल टैक्स जो है उसका काफी बड़ा शेयर है। ठीक है, और नॉन शेयरेबल जो है उसका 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 कम शेयर है। बट ओवर द इयर्स कैन यू सी कि ये जो नॉन शेयरेबल है उसका पोर्शन बहुत बढ़ गया और शेयरेबल का बहुत कम हो गया। तो जो जो एक्साइज ड्यूटी सेंटर लगा रहा है, ये एक्साइज ड्यूटी कौन लगाता है? ये सेंटर लगाता है।
सेंटर का जो टैक्सेस करने का तरीका है वो तो बढ़ रहा है। पहले देखो स्टेट्स का शेयर ज्यादा होता था, इन दोनों को ऐड करोगे 40.7 और 59.3 को तो 100% है। पहले स्टेट गवर्नमेंट ज्यादा टैक्स कर रहे थे और सेंट्रल गवर्नमेंट कम टैक्स कर रहा था। बट 2015 के अराउंड क्या हुआ, आपका सेंटर का जो टैक्सेशन है वो बढ़ गया और स्टेट्स का टैक्सेशन कम हो गया। और नॉट जस्ट सेंटर का टैक्सेशन बढ़ गया, सेंटर ने ज्यादा टैक्स करना शुरू कर दिया। सेंटर पहले शेयरेबल टैक्स ज्यादा चार्ज करता था और नॉन शेयरेबल से कम होता था, अब उसी में सेंटर का शेयरेबल बहुत कम हो गया और नॉन शेयरेबल बहुत ज्यादा बढ़ गया। सो दिस मैकेनिज्म, ये जो चीज है, ये स्पिरिट है इस पर्टिकुलर रीडिंग की, और ये आपको याद होनी चाहिए। एंड दिस इज प्री डेवल्यूशन। ना अगर आपने मेरे फिस्कल फाइनेंसिस का अगर आपने इफ यू हैव गॉन थ्रू दी रीडिंग और इफ यू हैव गॉन थ्रू दैट पर्टिकुलर वीडियो, देन यू वुड नो दैट वॉट इज दिस पर्टिकुलर प्री डेवल्यूशन एंड पोस्ट डेवल्यूशन। ना वॉट इज दिस डेवल्यूशन, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट सम अमाउंट ऑफ मनी विल नॉट बी शेयर्ड विद स्टेट्स। कुछ ऐसा भी पैसा है जो स्टेट्स के साथ में शेयर नहीं किया जाता है, ठीक है? तो वो जो है वो तो अलग है, बट बाकी सारा जो पैसा है, अगर आप बाकी सारे जैसे एक्साइज, बेसिक एक्साइज ड्यूटीज लगाओगे, तो बेसिक एक्साइज ड्यूटी अगर आपने 100 रुपये लगाई तो वो आपको शेयर करनी है स्टेट्स के साथ, और सेंटर और जो फाइनेंस कमीशन है वो बताता है कि कितना शेयर करना है। जो 15th फाइनेंस कमीशन है वो कहता है 41% शेयर करना है, 14 बोलता था 42% शेयर करना है। तो अगर आपने 100 रुपये से, अगर आपने 100 रुपये सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी से निकाले हैं, अगर अगर रेज करें तो उसमें 41 रुपीज जो है वो स्टेट्स को जाएंगे। तो 41 रुपीज जाने से पहले वाली जो सिचुएशन है वो ये है प्री डेवल्यूशन। एक बार आपने दे दिए तो पोस्ट डेवल्यूशन स्टोरी देखो क्या हुई। पोस्ट डेवल्यूशन हम देख रहे हैं स्टेट्स का शेयर तब भी कम गिर रहा है। पहले स्टेट्स का शेयर ज्यादा होता था, बट पिछले कुछ टाइम में स्टेट्स का शेयर गिर रहा है और इवन पोस्ट डेवल्यूशन सेंटर का जो शेयर है वो बढ़ रहा है। एंड दिस इज वॉट स्टेट्स आर सेइंग कि बॉस आपने हमारी जो फिस्कल स्पेस है वो आपने कंस्ट्रेंट कर लिया, वो आपने ले ली है, आप ऐसे टैक्सेस लगा रहे हो पेट्रोल पे जो हमारे साथ शेयर ही नहीं करते हो, और इन दी एंड हम कुछ भी प्राइस नहीं कर सकते स्टेट्स के अंदर। स्टेट्स के ऊपर भी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, दे आर ऑल्सो आंसरेबल टू पब्लिक, क्योंकि क्योंकि उनका इलेक्शन अगर ज्यादा तेज, अगर आपने तेल का प्राइस ज्यादा बढ़ा दिया तो पब्लिक आपको वोट नहीं करेगी, तो इसलिए आप इलेक्शन से पहले देखते हो कि एकदम से प्राइस ऑफ ऑयल और ऐसी कमोडिटीज को कंट्रोल किया जाता है। सो दिस पर्टिकुलर डिस्कशन, और ये यही सब कुछ यहाँ पर, पूरी स्टोरी यहाँ पर लिखी हुई है, अगर आप स्टोरी पढ़ोगे तो ये स्टोरी है। फिर उसके अलावा फिर वो पेट्रोलियम और उसके बारे में बात करता है, वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। ये एक चीज इम्पोर्टेंट जो मुझे लगी वो ये है कि ऑयल प्राइसेस का मैक्रो इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या होता है, और ये जो चीज है ये आप अपने पास स्टोर करके, ये अपने पास ना रख लेना ये पर्टिकुलर रीडिंग, क्योंकि ये हमें बाद में यूज आएगी, अगर आप स्पेशली अगर आप ये सिविल सर्विसेज, इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज के लिए प्रिपेयर करोगे, सो दिस विल बी वेरी इंपॉर्टेंट। पोस्ट डेवल्यूशन, देखो पोस्ट डेवल्यूशन मई का क्या होता है कि सेंटर जो है उसने पैसे रेस किए टैक्सेस से, ठीक है? ये आपको उसमें फाइनेंस कमीशन में भी बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। सेंटर ने टैक्सेस पैसे रेस किए, क्या कहते हैं इससे, क्या कहते हैं इन जनरल, फॉर एग्जांपल एक्साइज ड्यूटी, इनकम टैक्स, कस्टम्स ड्यूटी, इन सब चीजों से सेंटर ने पैसे रेस किए। तो वो सारे के सारे जो पैसे हैं वो सेंटर अपने पास नहीं रख सकता। फाइनेंस कमीशन एज अ बॉडी बताता है कि यार सेंटर के पास जो पावर्स होती है टैक्सेशन की ज्यादा होती है और इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, और स्टेट्स के पास टैक्सेशन की पावर्स कम होती है और रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत ज्यादा होती है। इसीलिए सेंटर को जो भी उसने पैसा रेस किया उसको इसको पिगी बैंक में डालना होगा। थिंक ऑफ ऑल द मनी दैट द सेंटर रेजेस, उसको पिगी बैंक में डाल देंगे और फिर उस पिगी बैंक से कुछ पैसा स्टेट्स को जाएगा, दैट इज कॉल्ड एज वर्टिकल डेवल्यूशन। तो ये जो वर्टिकल डेवल्यूशन है वो अराउंड 41% है एंड 15th फाइनेंस कमीशन। तो अगर हम बात करते हैं प्री, तो हमारे पास टोटल टैक्स रेवेन्यू, तो जो टोटल टैक्स रेवेन्यू अगर हम प्री डेवल्यूशन देखते हैं तो हमें दिखता है कि सेंटर का शेयर ज्यादा है, और सेंटर का शेयर और पहले तो स्टेट्स का शेयर ज्यादा था। ये आपको डायग्राम फिर से दिखा देते हैं। दिस पर्टिकुलर रीडिंग इसके, ये जो है हमें प्री डेवल्यूशन दिखा रहा है। प्री डेवल्यूशन में देखो स्टेट्स का जो शेयर था इन इन टोटल टैक्स रेवेन्यू फ्रॉम पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स वो ज्यादा था एज कंपेयर टू सेंटर, ठीक है? बट
पोस्ट 2014-15 क्या हुआ है, सेंटर का जो शेयर है वो बढ़ गया है ठीक है टैक्स में, और स्टेट्स का शेयर कम हो गया। एंड व्हाट इज इवन मोर वरिंग इज कि सेंटर का जब शेयर बढ़ा है टैक्स में, उसमें उसका शेयर ऑफ जो नॉन जो जो आपका नॉन शेयरेबल टैक्सेस हैं, जो एडिशनल एक्साइज ड्यूटी है, ये सारे जो टैक्सेस हैं ये सारे ज्यादा बढ़ गए हैं एज कम्पेयर टू शेयरेबल टैक्सेस। दिस इज वॉट आई एम टॉकिंग, दिस इज प्री रेवोल्यूशन। पोस्ट रेवोल्यूशन एक बार सेंटर ने स्टेट्स को पैसा दे दिया तो रेवेन्यू किसके पास था, तो स्टेट्स के पास है ना, तो स्टेट्स के पास रेवेन्यू तो खूब आ रहा है। 70% पैसा तो इन टैक्स रेवेन्यू से पीओएल पे स्टेट्स को मिल रहा है, बट वो जो रेशियो है वो गिरनी शुरू हो गई पिछले कुछ साल में, और सेंटर की जो रेशियो है वो पिछले कुछ टाइम में बढ़नी शुरू होगी। दिस इज वॉट आई एम टॉकिंग अबाउट, और ये आपका एसेंस होना चाहिए। अगर आपको ये आता है तो आप लिख सकते हो आंसर, ये मत पढ़ो चाहे तो, पढ़ो नहीं पढ़ो एक ही बात है, बट आई वॉज टॉकिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर टेबल। ये टेबल जरूर अपने पास रख लेना, स्पेशली फॉर इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज, आरबीआई ग्रेड बी, डीपीआर, और योर योर इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज। दिस बेसिकली टॉक्स अबाउट कि अगर मार्केट में $1 पर या $10 पर बैरल अगर कच्चे तेल का प्राइस बढ़ जाता है तो उसका इम्पैक्ट इंडियन इकोनॉमी पे क्या पड़ता है। तो अगर हम मल्टीपल रिपोर्ट देखें, आरबीआई की रिपोर्ट देखें, तो वो कहता है कि उसकी वजह से इन्फ्लेशन जो है वो आपका 0.5% बढ़ जाता है। देन आपका जो करंट अकाउंट बैलेंस है वो 0.243% से वर्सन हो जाता है ठीक है, और उसके बाद फिस्कल जो डेफिसिट है वो भी बढ़ जाता है क्योंकि सरकार के पास रेवेन्यूज कम रहेगा तो उसको बोरो करना पड़ेगा। सो दिस बेसिकली शोज दैट व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑफ इन्फ्लेशन ऑन वेरियस ऑन वेरियस इकोनॉमीज, इंडियन इकोनॉमी और मैक्रो इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या है। तो ये सब कुछ यहाँ पर ये सारी चीज दिखी। That's it, basically folks, बाकी आप रीडिंग पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगी। समझ में आया कि नहीं समझ में आया, पहली बात तो ये, yes or no, टाइप कर दो। सो दिस इज द एसेंस ऑफ दिस पर्टिकुलर रीडिंग। नाउ लेट्स मूव ऑन टू बजट का जो मैं आपको टॉपिक बताना चाह रहा था। पता नहीं मेरे पिछले कुछ उसमें कहीं ना कहीं तो ये रीडिंग कहीं ना कहीं किसी वीडियो में तो है, बट स्टिल समवन हैड आस्क्ड, दो तीन लोगों ने मुझसे बोला, तो इसलिए मैंने कहा चलो मैं बजट का न्यूमेरिकल बता देता हूँ। नाउ इफ यू सी बजट का न्यूमेरिकल, बजट के न्यूमेरिकल में आपको ये वाला पोर्शन, ये वाला मत करना, नीचे वाला करो क्योंकि वो डिटेल में जाएगा। नाउ नाउ व्हाट यू नीड टू सी इज कि हमारे यहाँ पर अगर आपको बजट का वो प्रोसेस पता हो तो हमारे यहाँ पर जो रिसीट्स होती हैं उसको हम रेवेन्यू रिसीट बोलते हैं और कैपिटल रिसीट बोलते हैं। दो तरीके की रिसीट्स होती हैं, रेवेन्यू रिसीट। अब रेवेन्यू रिसीट क्या होती है, रेवेन्यू रिसीट इज बेसिकली फर्दर डिवाइडेड टू टैक्स रिसीट्स एंड नॉन टैक्स रिसीट्स। तो ये सारे के सारे आपके टैक्स का पैसा है जो सरकार को मिलता है ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट को ये टैक्सेस का पैसा मिलता है। तो इन सारे टैक्सेस को ऐड करोगे तो आपके पास ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू आ जाएगा। तो ये तो है, सारे टैक्सेस को आपने ऐड कर दिया और उससे आपके पास टैक्स रेवेन्यू आ गया और ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू आ गया। बट उससे आप माइनस करते हो क्या, एक एक होता है एनडीआरएफ एनसीसीडी ट्रांसफर, तो बेसिकली डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए जो फंड दिया था वो उससे माइनस करोगे, और दूसरा स्टेट का शेयर माइनस करोगे। मैंने बताया था फाइनेंस कमीशन जो है वो कहता है कि जितना भी सरकार टैक्सेस से पैसा डाल रही है उसको एक पूल में रखेंगे और उस पूल से 41% जो है वो स्टेट्स को जाएगा, विच इज अंडर फिस्कल फेडरलिज्म। तो ये जो पूल इकट्ठा किया है उससे कुछ पैसा जो है वो स्टेट्स को जाएगा, विच विल कम अभी मैं आपको दिखाता हूँ बात करके। तो ये जो है ये सेंटर का नेट टैक्स रेवेन्यू, ये हमारे में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड होना चाहिए हमें, सेंटर का नेट टैक्स रेवेन्यू क्या है। फिर ये तो हुआ टैक्स रेवेन्यू, फिर उसके अलावा फिर नॉन टैक्स पे होता है इंटरेस्ट रिसीव। आप मेरे बजट के सेशन में देखोगे तो आपको मिल जाएगा इंटरेस्ट रिसीव, डिविडेंड्स, एक्सटर्नल ग्रांट्स, अदर नॉन टैक्स रिसीट्स फ्रॉम यूनियन टेरिटरीज, इन सबको ऐड करोगे तो आपके पास आ जाएगा नॉन टैक्स रेवेन्यू। टैक्स प्लस नॉन टैक्स इज गोइंग टू गिव यू व्हाट इज कॉल्ड एज रेवेन्यू रिसीट्स ठीक है। तो फर्स्ट थिंग दैट यू नीड टू कैलकुलेट इज रेवेन्यू रिसीट्स। देन द नेक्स्ट थिंग इज कैपिटल रिसीट्स। Now capital receipts are of further two types, debt making capital receipts and non-debt making capital receipts. Now debt making capital receipts are is also called as fiscal deficit. इसी को हम fiscal deficit भी बोलते हैं ठीक है, debt making capital receipts को ही fiscal deficit, basically shows the borrowings of the government and therefore this is called as fiscal deficit. और non-debt में क्या है, आपके recoveries of loans and other items जो है वो non-debt वाली वाली कैपिटल रिसीट्स है। या फिर आपने से आपने अपने का किया, आपने डिविडेंड मिला है आपको,
तो वो यहाँ पर आ जाएगा आपको कैपिटल के अंदर। अच्छा आपने डिसइन्वेस्टमेंट किया है तो यहाँ पर आ जाएगा, प्राइवेटाइजेशन के लिए तो यहाँ पर आ जाएगा। सो ऑल ऑफ दीज टर्म्स विल कम अंडर कैपिटल। तो ये हमारे कैपिटल रिसीट्स हुआ, ठीक है। अब अगर दोनों रिसीट्स को ऐड करोगे तो टोटल रिसीट्स आ जाता है। तो हमने ये देख लिया, सरकार के पास टैक्स रेवेन्यू आता है, नॉन टैक्स रेवेन्यू आता है, इन दोनों को ऐड करोगे आपके पास टोटल रेवेन्यू रिसीट्स आ गए, ठीक है। रेवेन्यू रिसीट्स इज बेसिकली इन एडिशन ऑफ नॉन टैक्स रेवेन्यू एंड नेट टैक्स रेवेन्यू, वो आपके पास आ गया रेवेन्यू रिसीट्स। फिर आई हैव टोल्ड यू कि रिकवरी ऑफ लोन्स और अदर रिसीट्स जो है ये है नॉन डेट मेकिंग, ये नॉन डेट मेकिंग है, और ये जो है ये डेट मेकिंग है, इसी को हम फिस्कल डेफिसिट भी बोलते हैं, इसी को ये जो पूरी चीज है फिस्कल डेफिसिट है, कुछ नहीं। और अब आप जब रेवेन्यू रिसीट्स को और कैपिटल रिसीट्स को ऐड कर दोगे तो आपके पास टोटल रिसीट्स आ जाएगा। सो यू शुड बी एबल टू सॉल्व टिल योर कैपिटल टोटल रिसीट्स। देन कम्स योर टोटल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर जो है आपका दो तरीके का होगा, क्या कहते हैं, आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इज फर्दर डिवाइडेड इनटू एक्सपेंडिचर ऑन रेवेन्यू अकाउंट विच इंक्लूड्स इंटरेस्ट पेमेंट्स एंड ग्रांट्स इन एड टू स्टेट्स फॉर कैपिटल क्रिएशन। ये दोनों अलग से आइटम हेड्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। ये आते किसके अंदर है, ये दोनों के दोनों आते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर, ठीक है, दोनों रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में। देन उसके बाद आपके पास कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो जैसे हमारे रिसीट्स जो थे वो दो तरीके थे, यहाँ पर कैपिटल एक्सपेंडिचर, यहाँ पर जो टोटल एक्सपेंडिचर इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर। इसके बाद आपकी शुरू होती है वो सारी की सारी रेशियोस। अब वो रेशियो कौन कौन सी है, इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर। इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर इज जो आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर किया प्लस वो जो ग्रांट्स इन एड टू स्टेट्स दिए हैं आपने फॉर कैपिटल क्रिएशन फॉर कैपिटल एसेट्स, वो भी अगर आप ऐड कर दोगे तो आपके पास इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर आ जाएगा। देन रेवेन्यू डेफिसिट इज नथिंग बट रेवेन्यू रिसीट्स माइनस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। एंड देन इफेक्टिव रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इज बेसिकली रेवेन्यू एक्सपेंडिचर माइनस ग्रांट्स टू स्टेट्स फॉर क्रिएशन ऑफ कैपिटल एसेट्स। ये आपका इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर है, आजकल ज्यादा यूज नहीं होता। बट वॉट इज मोर इम्पोर्टेंट इज फिस्कल डेफिसिट। फिस्कल डेफिसिट क्या है, फिस्कल डेफिसिट इज बोरोइंग्स ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो अगर आप ये वाली फिगर देखोगे 178 समथिंग और ये वाली फिगर देखोगे तो आपको दिखाई देगा ये सेम। बट इट कैन ऑल्सो बी सीन इन अनदर वे विच इज टोटल रेवेन्यू माइनस सॉरी सॉरी योर योर टोटल टोटल रिसीट टोटल रिसीट्स माइनस, अच्छा उसने पहले टोटल एक्सपेंडिचर ले लिया, तो टोटल एक्सपेंडिचर माइनस योर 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 टैक्स मेकिंग कैपिटल टैक्स मेकिंग रेवेन्यू रिसीट्स, नॉन टैक्स मेकिंग कैपिटल रेवेन्यू रिसीट्स, और प्लस साथ में अगर आप देखो तो इसने ये चीज़ इंक्लूड नहीं करी है। कैपिटल रिसीट्स आप ले सकते हो बट जो आपने कैपिटल रिसीट्स है उसके अंदर आप सिर्फ नॉन डेट मेकिंग लोगे, डेट मेकिंग नहीं ले सकते। सो आई कैन राइट दिस ऑल्सो एज फिस्कल डेफिसिट इज नथिंग बट टोटल एक्सपेंडिचर माइनस माइनस रेवेन्यू रिसीट्स माइनस प्लस प्लस व्हाट इज दैट अदर आइटम नॉन डेट मेकिंग कैपिटल रिसीट्स दिस। अच्छा इसने वो डाल दिया होगा अदर रिसीट्स, तो बेसिकली अदर रिसीट्स और वो जो दोनों आइटम्स है वो नॉन डेट मेकिंग कैपिटल रिसीट्स के अंदर ही आती हैं। सो इफ यू डू दिस देन यू विल गेट योर फिस्कल डेफिसिट, ठीक है। दिस इज नथिंग बट बोरोइंग, सिंपल सी बात है। बोरो आदमी कब करेगा, जब उसके एक्सपेंडिचर जो होंगे वो उसकी इनकम से ज्यादा होंगे। तो जब आपकी इनकम से ज्यादा आपके एक्सपेंडिचर होगी तो आप बोरो करोगे, और यही बता रहा है ये सरकार की इनकम है और ये सरकार के खर्चे जो मेजर खर्चे चल रहे हैं, सॉरी ये सरकार की सॉरी सरकार के सारे खर्चे और ये सरकार की बेसिकली इनकम। तो अगर इन दोनों को आप माइनस करोगे तो यू विल गेट हाँ वही तो लिखा मैंने, तो यू विल गेट नथिंग बट डेट मेकिंग कैपिटल रिसीट्स बोरोइंग ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विच इज नथिंग बट। सो ये आपको पता होना चाहिए। एंड जब आप फिस्कल डेफिसिट में से इंटरेस्ट पेमेंट हटा देते हो, देखो कई बार हम क्या करते हैं, हम कई बार बोरो करते हैं, फिस्कल डेफिसिट क्या है, बोरोइंग है। कई बार हम बोरो किस लिए करते हैं, हम बोरो इसलिए करते हैं कि हमें किसी और को भी पैसा देना है, किसी और को से पैसा लिया तो उसका इंटरेस्ट चुकाना है। तो ये जो पोंजी स्कीम है, इसी ये सरकार एक तरीके से पोंजी स्कीम चला रही है, अगर आप एक से पैसा लेके दूसरे का इंटरेस्ट दे रहे हो तो ये जो पिरामिडल या फिर पोंजी जो स्कीम है ना,
in general what I'm trying to tell you is that if you are borrowing 100 rupees, बट हो सकता है अगर आप 100 रुपए बोरो कर रहे हो तो उसमें से कुछ अमाउंट आप इसलिए बोरो कर रहे हो कि आपको पुराना किसी को इंटरेस्ट पेमेंट करना था. सो इफ यू रिमूव फ्रॉम योर बोरोइंग्स, अगर आप अपने बोरोइंग्स से इंटरेस्ट पेमेंट हटा दो तो आपको पता चल जाएगा कि उसने फ्रेश बोरोइंग कितनी करी है. 100 रुपए आपने किससे बोरो किए, उसमें से 50 रुपए आपने किसी को पहले को किसी को देने थे, वो आपने हटा दिया, वो आपने दे दिया उसको इंटरेस्ट रेट, तो जो आपने बचे हुए 50 रुपए हैं वो आपकी फ्रेश बोरोइंग है. दैट्स व्हाई दिस इज कॉल्ड एज प्राइमरी डेफिसिट. प्राइमरी डेफिसिट इज बेसिकली योर फिस्कल डेफिसिट माइनस इंटरेस्ट पेड. तो ये आपको आ जाएगा प्राइमरी डेफिसिट. फिस्कल डेफिसिट के टारगेट आपको बताना चाहिए. हमारा नेक्स्ट ईयर का जो टारगेट है, या अब तो रनिंग फाइनेंशियल ईयर हो गया, इसके अंदर टारगेट है 5.9% ऑफ GDP. और बीच में अभी रिसेंटली हमने ये भी बात करी थी कि हम अपना फिस्कल डेफिसिट जो है वो 2025-26 तक 4.5%. सो दिस इज अबाउट दिस पर्टिकुलर रेवेन्यू रिसीट्स. हाँ तो यही सेम ही तो चीज़ है. अरे इसको खोल दोगे भाई, इसको खोल दोगे तो यही तो आएगा, माइनस दिस एंड माइनस दिस. क्या एक्सप्लेन करना है इस फिस्कल डेफिसिट में? फिस्कल डेफिसिट इज नथिंग बट बोरोइंग्स ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. बस सिंपल, वेरी सिंपल थिंग. बोरोइंग्स ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फिस्कल डेफिसिट. उसको आप कॉम्प्लिकेट करना चाहते हो तो लिख दो डेट मेकिंग कैपिटल रिसीट्स. और कॉम्प्लिकेट करना चाहते हो तो लिख दो योर टोटल एक्सपेंडिचर माइनस रेवेन्यू रिसीट्स माइनस नॉन डेट मेकिंग कैपिटल रिसीट्स. आपके पास तीनों फॉर्मूले से सेम ही आंसर आने वाला है. हिस्ट्री ऑफ एवोल्यूशन ऑफ GST पढ़ सकते हो. बहुत सिंपल है एवोल्यूशन, बट आई डोंट थिंक दैट दे विल आस्क यू ऑन दैट. दे विल आस्क यू ऑन द नेक्स्ट पार्ट कि GST कैसे क्या बढ़िया है, और क्रिटिकल एनालिसिस कर दो. ये आपके पास क्वेश्चन आएगा ना. ना माई एक्सपेक्टेशन इज फोक्स दैट आपको बजट वाला पोर्शन तो अच्छे से करना चाहिए, बिकॉज उससे एक न्यूमेरिकल आपका 10 नंबर वहाँ पक्का है, और एटलीस्ट एक या दो क्वेश्चन तो और पक्के ही हैं. शॉर्ट नोट में कोई ना कोई शॉर्ट नोट आ जाएगा इससे. Stop sharing. So what I'm trying to tell you is that the overview of this particular course, कि आपको क्या करना चाहिए और क्या क्या छोड़ सकते हो. Now एक question आपका GST से पक्का, एक या डेढ़ question जो है वो आपका fiscal federalism के ऊपर ही है. एक question तो पूरा होगा ही होगा. हो सकता है 15 नंबर के अंदर हो सकता, और likelihood 15 नंबर का होगा. तो आप fiscal federalism नहीं छोड़ के जाओगे. Fiscal federalism छोड़ा तो आपको बड़ी दिक्कत होगी. बहुत easy है fiscal federalism. मैंने सारे वीडियोस डाले हुए हैं. पहले जो मेरा 14th और 15th फाइनेंस कमीशन वाला है और फिस्कल फेडरलिज्म वाला टॉपिक है वो देख लो, उससे आपको बहुत अच्छी क्लैरिटी मिल जाएगी. इनफैक्ट ये जो आप नोट्स बना रहे हो फिस्कल फेडरलिज्म वाले, उनको फेंक मत देना. ये नेक्स्ट सेमेस्टर के अंदर जब आप DSC लोगे पब्लिक इकोनॉमिक्स की, तो उसमें भी आ जाएगा. उसका सेकंड पोर्शन इज द सेम थिंग, ठीक है. एंड जो लोगों को कॉम्पिटेटिव प्रेप करनी है, जिन लोगों को CVT वगैरह कुछ लिखना है, तो अपने ऑप्शन क्या रखोगे, एक तो ये पब्लिक इकोनॉमिक्स रखोगे और दूसरा इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स रखोगे. अगर आपको PhD करनी है, मास्टर्स में भी टेक्निकल मास्टर्स करनी है, ISI से करनी है, D-School से करनी है, मेजरली ISI से अगर करनी है, अशोका से करनी है, तो आप अप्लाइड इकोनॉमेट्रिक्स ले लो. बट अप्लाइड इकोनॉमेट्रिक्स लेने से पहले अपने आपका टीचर जरूर देख लेना, वो पढ़ा, क्योंकि वो अच्छा पढ़ाता हूँ, ठीक है. वैसे वही कॉलेज ऑफर करते हैं जिनमें अच्छे टीचर्स अप्लाइड ट्रिक्स पढ़ा सकते हैं. खैर, आई एम गेटिंग ऑफ ट्रैक. सो आप बजट नहीं छोड़ोगे बिल्कुल भी, ठीक है. बजट के ऊपर वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल, न्यूमेरिकल इजी है, उसके ऊपर आराम से छोटा क्वेश्चन भी आ सकता है और 8 मार्कर भी आ जाएगा. देन आप GST अगर आप छोड़ना है तो पूरा का पूरा GST पूरा का पूरा छोड़ सकते हो. अगर करना है तो ठीक से कर सकते हो, बट फिस्कल फेडरलिज्म आप बिल्कुल नहीं छोड़ोगे. देन इकोनॉमिक सर्वे के मैंने आपको 4 रीडिंग्स के तो आपको बता दिए, ठीक है, समरीज, तो आप कर सकते हो. BOP की अगर आप रीडिंग छोड़ना चाहते हो छोड़ लो, करना चाहते हो तो पढ़ लो. उसका जो फर्स्ट वाला पोर्शन है, जो उसका जो इंट्रोडक्शन है वो पढ़ लो, और समरी मैंने जो आपको ऑलरेडी डॉक्यूमेंट भेजा उससे पढ़ लो, हो गया आपका BOP भी. तो इतना कुछ ज़्यादा फाइट नहीं रहेगा आपका अगर आप ठीक से पढ़ाई करो. 2 दिन में पूरा पेपर प्रिपेयर बहुत आराम से. अगर आपने 0 से भी शुरू किया है ना, तो भी मैं कह सकता हूँ कि आप पेपर प्रिपेयर कर सकते हो. आज भी अगर आपकी 0 प्रेप है, 13 और 14 के अंदर ही पेपर प्रिपेयर हो सकता. So that should not be an issue. आपके पास सारे already online resources मैं आपके ग्रुप पे भी डाले हुए हैं, Edfolio की ऐप पे भी हैं. So whatever suits you, you can take. That's अगर कोई question है तो you can put it on the group folks. ठीक है. I am extreme. GST मैंने डाला तो हुआ है खुशी. देखो तो सही GST भी कितनी बार. So I'll like to wind up folks. And जो भी आप ग्रुप पे डाल देना. I will take it there.
मैंने ऑलरेडी एक क्लास ऑलमोस्ट नींद में ली है बिकॉज आई हैव टू वेक अप एट 4:15 4:20 इन द मॉर्निंग फोक्स. सो आई विल लाइक टू वाइंड अप हियर. ठीक है, मे बी आई कैन पी वाई क्यूज में सारे पी वाई क्यूज इंपॉर्टेंट नहीं होंगे, ध्यान रखना क्योंकि बजट और सर्वे तो चेंज होता रहता है. मैंने वो आपको दिया तो हुआ है, वो पूरा पेज उस पेज में सारे फॉर्मूले उसी के अंदर लिखे हुए हैं. चलो सो वृंदा, उसके अंदर मैंने डाला तो हुआ है जो मैंने अभी डॉक्यूमेंट शेयर किया था, उसके अंदर पूरा का पूरा कौन कौन से सारे टैक्सेस रेवेन्यू रिसीट के लिए सारे के जो टैक्स के अंदर जितने भी टैक्सेस हैं उनको ऐड करोगे तो आपको सारे तो आपको टैक्स रेवेन्यू मिल जाएगा. फिर टैक्स टैक्स को नॉन टैक्स के साथ ऐड करोगे तो रेवेन्यू रिसीट्स आएगा, ये गलती मत करना. ओके ठीक है चलो. सो थैंक यू फोक्स, इफ यू हैव एनी मोर थिंग्स टू पुट यू कैन पुट इट ऑन द ग्रुप. आई विल ट्राई टू एड्रेस दैट एंड डू अटेंड द ओपन सेशन. इसके बाद शायद से मैं और सेशन ना ले पाऊँ बिकॉज माई ओन एग्जाम्स आर ऑन माई हेड फ्रॉम द 20th. सो आई माइट नॉट एबल टू टेक अ सेशन. आई वॉन्टेड टू टेक अ सेशन ऑन मैक्रो योर दिस थिंग 14 और 15 फाइनेंस कमीशन का ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, प्लीज चेक दैट. आई वॉन्टेड टू टेक अ सेशन ऑन मैक्रो. अगर मेरे पास टाइम होगा तो मैं आधे घंटे में आपको ये सोलो एंडोजेनस और हैरोडोमार समझा दूंगा. बहुत ईजी है, मैंने आपको नोट्स भेज दिए अपने आपके ग्रुप के ऊपर, बहुत ईजी है बट थोड़े इंट्यूटिव है. ठीक है, इन देंस कि एक बार अगर आपको लॉजिक समझ में आ गया तो आप समझ जाओगे क्या है. ठीक है, सो थैंक यू वेरी मच फोक्स एंड आई विल एड्रेस ऑल योर क्वेश्चंस टुमारो. ओके फोक्स, बाय बाय.